एक बार ये लड़का बारिश में भीगते भीगते स्कूल पहुंचता है। इसकी भीगी हुई हालत को देखकर इसके दोस्त इसका बहुत मजाक उड़ाते हैं। यहाँ तक कि क्लास टीचर भी उसको क्लास में नहीं आने देती। बारिश का मौसम चल रहा था। लड़का अपने माँ बाप से छाता लेने की जिद कर रहा था, लेकिन लड़के के पापा एक गरीब मजदूर थे और वो चाहकर भी इसको छतरी नहीं दिला सके थे। अगले दिन बारिश से बचने के लिए लड़के ने पेड़ों को नीचे से हो के स्कूल पहुंचता है। रास्ते में उसे भूख भी लगी है और ऊपर से बहुत ज्यादा बारिश हो रही थी। तभी वो अपने बैग से टिफिन निकालता है और पेड़ के ऊपर बैठ के बड़े मजे से खाने लगता है। तभी वहां से एक बाबा गुजरते हैं। लड़का उस बाबा को खाना खाने को बोलता है। बाबा जी के हाँ बोलने पर लड़का उन्हें एक रोटी दे देता है। बाबा जी लड़के से बहुत खुश होते हैं और उसे बारिश से बचने के लिए एक छाता दे जाते हैं। अब स्कूल में सभी लोग उसका छाता देखकर हैरान हो जाते हैं और तो और लड़का अपनी दोस्त गरीब बच्चों को बारिश में भीगने से बचाता है और उन्हें अपना छाता भी दे दिया करता है।